जब मेरे माता पिता का एक समुद्री खाद्य स्टोर हो तो क्या अनुभव होता है। आज माँ ने मुझे खाना नहीं दिया, इस पर गुस्सा होकर मैं उनके स्टोर में गई, उनके समुद्री खाद्य स्टोर में खरीदारी की। 300 के एक, बार बार उनके छोटे स्टोर में आकर 2-2 8 की छूट। रोकथाम में व्यवसाय कठिन होता है, लेकिन घर में रोकथाम और भी मुश्किल होती है। मैं किससे मिलूंगा और बातचीत कैसी होगी। मेरा वह व्यक्ति, वह कितनी दूर है। व्यापार दिन ब दिन छोटा होता जा रहा है। मैंने अपनी बढ़ाई प्रभाव शुरू की। यही चावल है। बस एक टुकड़ा ठीक रहेगा। बेफिक्र होकर शुरू करो। मेरे साथ आओ और हेरिंग और चिकन का कॉम्बिनेशन अनुभव करो। हाँ, मसालेदार खट्टा इसे काटने दो। ओहो, अब मैं तुम्हें एक धमाकेदार प्रदर्शन दिखाता हूँ। यह फूला फूला सा अंदर क्या भरा है। मैं तुम्हारे लिए देखता हूँ। ओह, तो यह चावल से बना है। अंदर सब कुछ चावल है। वास्तव में यह चावल है। यह मुर्गी की पेट चू चू करके भर हुई है। ये भी चावल के साथ चिकन पॉट राइस है। चावल, चावल और फिर चावल। अनुमान लगाओ मैं कौन हूँ। तुम्हें क्या लगता है, इसका स्वाद चिकन जैसा होगा या चावल जैसा? फिर से एक जांघ खींचो। आपको एक अद्भुत खाने का तरीका सिखाता हूँ। ऑक्टोपस चिकन लेग। चिकन के पैर और ऑक्टोपस के पैर की टक्कर। आप कल्पना करें, अंत में एक बड़े चम्मच सूप का घूंट लें। क्रिस्पी फ्राई। बहुत मजेदार था। देखती हूँ मेरी माँ मुझ पर हावी होने की हिम्मत करती है या नहीं। पृष्ठभूमि ध्वनि प्रभाव।